बहुत ही अच्छा कॉमेडी गाइस, वीडियो एंड चला क्यों नहीं रहा? रुक साले, तेरी तो भी कंप्लेंट करता हूँ। हेलो प्लीज। हाँ बोल, क्या हुआ? सर ये ये ड्राइवर क्या ट्रेन कर रहा है नहीं चला भाई? रहा, अब आप भी कुछ कर सकते हो। भाई इसमें मैं तो कुछ नहीं भाई कर सकता, टाइम होगा तब ना लेकिन हाँ, चलेगा। सिंघम सर जरूर कर सकते हैं। रुक अभी बुलाता हूँ। हेलो सर, जल्दी पर से ट्रेन देखो की क्या पटरी पे होता आ है। जाओ, आज हमें आपकी बहुत ज्यादा जरूरत है। हाँ भाई क्या हो गया? अरे सर मेरे को भाई इस ट्रेन साहब। में बैठे 1 घंटा हो गया, ये ट्रेन समझा चला ही करो नहीं यार, रहा इसकी ड्राइवर। बात सुनो अरे तुम तुम दोनों में दिमाग नहीं है क्या? तुम दोनों एक बार मेरे साथ चलो। चलो चलो। लोग। ये देखो, जब ट्रेन में इंजन ही नहीं हाँ लगा सही होगा, बात, ट्रेन इंजन ही नहीं चलेगी चला तो है। सर फिर अब कुछ तो इलाज होगा इस ट्रेन को चलाने का। कहाँ? हाँ, एक इलाज है, जैसे ही लोग नीचे चलो गाइस, सब्सक्राइब का दबा दो दबाएंगे, सब्सक्राइब ये ट्रेन बटन, बिना इंजन के उसके चल बाद पड़ेगी। देखो होता है कि नहीं। विश्वास नहीं होता तो